भूपेश बघेल ने हरेली त्योहार के शुभकामनाएं देते हुए प्रदेशवासियों से कम पौधा एक पौधा लगाने की अपील उन्होंने की है, और साथ ही उन्होंने जागरूकता बढ़ाने के लिए पौधारोपण करते हुए अपनी फोटो सोशल मीडिया पर अपलोड करने के लिए आग्रह भी किया है। सीएम ने अपील की है कि ना केवल लोग हरियाली बढ़ाने अपने घरों में पौधे लगाएं, बल्कि लोगों को भी इसके लिए प्रेरित करें। उन्होंने वन विभाग को गांवों में निःशुल्क पौधे उपलब्ध कराने के निर्देश दिए हैं। सीएम ने ट्वीट कर कहा कि हरेली हरियाली का त्योहार है, तो वहीं हरियाली ही हमारे छत्तीसगढ़ महतारी का श्रृंगार है। जय जोहार, नमस्कार। जम्मू प्रदेशवासी मल्ला हरेली त्योहार के गाढ़ा गाढ़ा बधाई। यह त्योहार किसानों के आस और विश्वास का त्योहार है, युवाओं और बच्चों की उमंग का त्योहार है, माताओं बहनों के उत्साह का त्योहार है। आइए हर साल की तरह इस साल भी हम सब मिलकर पूरे जोश खरोश के साथ हरेली त्योहार मनाएं। धरती महतारी से इस साल भी भरपूर धन धान्य का आशीर्वाद मांगे। इस साल बारिश में थोड़ा विलम्ब हुआ, लेकिन अब पूरे प्रदेश में अच्छी बारिश हो रही है। इस बारिश ने हमारे उत्साह को फिर से हरा कर दिया है। पिछले पौने 5 सालों के दौरान साल दर साल इस त्योहार की रंगत निखरी है। हरेली त्योहार के दिन सार्वजनिक अवकाश होने के कारण अब पूरा परिवार एक साथ इस त्योहार का आनंद लेता है। हर साल की तरह इस साल भी गौठानों में परंपरागत आयोजन होंगे, नांगर बखर की पूजा अर्चना भी होगी, खेल कूद भी होंगे, लेकिन इस बार कुछ खास चीजें होगी। इस बार शासन की ओर से हर नागरिक के लिए गेड़ी उपलब्ध कराने की व्यवस्था की गई। जिसकी भी इच्छा हो वो निश्चित शुल्क देकर गौठानों से, वन विभाग के कार्यालय से या सी मार्ट से गेड़ी प्राप्त कर सकते हैं। इन गेड़ियों को हमारे स्व सहायता समूहों ने तैयार किया है। गेड़ियों के जरिए हमने हरेली त्योहार को आय और रोजगार से जोड़ने का प्रयास किया है। गेड़ी खरीद कर जब आप मुस्कुरा रहे होंगे तो गाँव में भी आपके साथ कोई मुस्कुरा रहा होगा। आइए इस बार हरेली में मुस्कुराहटें बांटें। आप सभी को हरेली त्योहार की बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत शुभकामनाएं। नमस्कार। न्यू वीडियोस की अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें इंडियन न्यूज को और बेल आइकन को दबाएं। ये है इंदु ब्रॉडकास्टिंग प्राइवेट लिमिटेड और आप देख रहे हैं इंडियन न्यूज। हर पल, हर क्षण, हर सच।